All right, students. So let's start our lecture. Good afternoon to everyone. As always, हम हमारा lecture revision से start करते हैं. That is within last lecture हमने क्या किया था? We have started with the topic that is hardware components which are related to the concepts of internet. मतलब अगर हमें computer के साथ network बनाना है और वो internet के साथ connect होना चाहिए तो वहाँ पे हमें कौन-कौन से hardware devices useful हो सकते हैं वो topic हमने start किया था. That is networking components or it is also known as networking devices. Within that topic, हमने पहला device देखा था that is NIC, that is network interface card, जो compulsory है कि आपके computer में होना चाहिए तो ये आप network के साथ connect कर सकते हो. उसके बाद हमने देखा था that is modem, that is अगर आपको internet के साथ connect करना है, right? तो आपको modem का use करना पड़ेगा. अगर आप modem का use नहीं करोगे तो आप internet के साथ connect नहीं कर सकते. And modem का full form क्या है? That is modulator and demodulator. मतलब वो ADC और DAC दोनों टाइप से वर्क करता है. That is analog to digital converter and digital to analog converter. After that we have seen that is router. हमने देखा था कि अगर हमें बहुत सारे network को एक साथ connect करना है या फिर एक network बनाना है और उसके अंदर हमें devices को share करना है और वो devices जो हमने नेटवर्क में अटैच किए हैं वो सारे डिवाइसेस इंटरनेट का यूज कर सके. अगर हमें ऐसा एक नेटवर्क बनाना है तो वहां पे हम राउटर का यूज कर सकते हैं. हमने ये भी देखा था कि व्हिच वर द टाइप्स ऑफ मॉडेम, व्हिच वर द टाइप्स ऑफ राउटर एंड बाय द एंड ऑफ द लेक्चर वी हैव सीन द डिफरेंस बिटवीन मॉडेम एंड द राउटर. सो स्टूडेंट्स, दिस वर द टॉपिक्स व्हिच वी हैव कंप्लीटेड विद इन लास्ट लेक्चर. नाउ विद इन दिस लेक्चर वी विल कंटिन्यू द सेम थिंग, दैट इज द सेम टॉपिक. So let's start with the topic that is Bluetooth, right? Which we have to study within the topic that is 5.1.2, that is hardware. Now Bluetooth कैसे work करता है या फिर Bluetooth के अंदर कौन सी technology का use होता है वो हम देखते हैं. We can say that Bluetooth is similar to radio wave technology, right? But it is mainly designed for the communication over a short distance. That is अगर 30 feet right, that is within 10 meter हमें communication करना है, right? That is within the short distance. So वहाँ पे हम Bluetooth का use कर सकते हैं. So we can say that Bluetooth is a wireless technology standard used for exchanging data between the fixed and mobile devices over a short distance. Again I repeat, we can say कि Bluetooth एक ऐसी wireless technology standard है कि जो हम data exchange करने के लिए use कर सकते हैं between the fixed और mobile devices. लेकिन the main thing that you need to remember related to the Bluetooth is it works over a short distances. और वो क्या use करता है? It uses radio waves. Again I repeat, it uses radio waves. और उसकी frequency it is very high, that is ultra high frequency. वो कहाँ कहाँ पे यूज होता है? इट इज यूज्ड इन इंडस्ट्रियल, साइंटिफिक एरिया, मेडिकल, मींस बहुत सारी जगह पे हम ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी का यूज कर सकते हैं. और ये कौन से बैंड के अंदर वर्क करता है? दैट इज फ्रीक्वेंसी के बहुत सारे बैंड्स होते हैं. तो ये जो ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी है, दैट इज वायरलेस टेक्नोलॉजी, वो कौन से बैंड के अंदर वर्क करता है? दैट इज इट वर्क्स फ्रॉम 2.402 गीगाहर्ट्ज़ टू 2.480 गीगाहर्ट्ज़. ये दोनों के बीच में ये ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी वर्क करती है. और वो क्या बनाती है? इट बिल्ड पर्सनल एरिया नेटवर्क, दैट इज PAN. अगेन आई रिपीट, व्हाट इज ब्लूटूथ? वी कैन से ब्लूटूथ एक ऐसी वायरलेस टेक्नोलॉजी स्टैंडर्ड है कि जिसका यूज करके आप डेटा एक्सचेंज कर सकते हैं. किसके बीच में डेटा एक्सचेंज कर सकते हैं? फिक्स डिवाइसेस या फिर मोबाइल डिवाइसेस. That is over a short distance. ये हमें याद रखना है कि Bluetooth technology short distance में ही work करती है. वो क्या use करती है? Radio waves को वो use करती है, right? अब ये radio waves की frequency कितनी होती है? That is ultra high frequency होती है. कहाँ पे use होता है? That is within industrial area, scientific field, medical field. और वो कितने band के बीच में work करता है? That is 2.402 gigahertz to 2.480 gigahertz. और वो क्या बिल्ड करता है? दैट इज पर्सनल एरिया नेटवर्क, PAN वो बिल्ड करता है.
सो स्टूडेंट्स, हमने देखा कि ब्लूटूथ इज सिमिलर टू द रेडियो वेव टेक्नोलॉजी, राइट? अब हम देखते हैं कि ये ब्लूटूथ नेम कैसे आया. ये जो ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी थी, राइट, ये इंटेल के एक पर्सन थे, दैट इज जिम. उन्होंने 1997 में इसको प्रपोज किया था, इसका प्रपोजल रखा था. उन्होंने ऐसी सिस्टम डेवलप की थी कि जिसका यूज करके आपके मोबाइल फोन्स कंप्यूटर के साथ कनेक्ट कर सके, यार मोर प्रिसाइज मोबाइल फोन्स कंप्यूटर के साथ कम्युनिकेट कर सके. उन्होंने ऐसी एक सिस्टम डेवलप की थी, राइट. अब उन्हें ऑब्वियसली उसे एक नाम देना था, दैट इज उसे वो पर्टिकुलर सिस्टम को एक नेम देना था. उस वक्त ये जो पर्सन थे वो एक नॉवेल रीड कर रहे थे, एंड द नेम ऑफ द नॉवेल वॉज द लॉन्ग शिप्स अबाउट विकिंग्स, राइट, जिसके अंदर 10th सेंचुरी के किंग थे, उनका नेम हारल्ड ब्लूटूथ था, उसके बारे में उसके अंदर डिस्क्राइब किया हुआ था. अब ये जो ब्लूटूथ जो किंग थे, उन्होंने क्या किया था, एक ट्राइब थी, कम्युनिटी थी, वो कम्युनिटी के लिए उन्होंने एक सिंगल किंगडम बनाया था, राइट. अगेन आई रिपीट, वो पर्टिकुलर ट्राइब्स के लिए उन्होंने एक सिंगल किंगडम बनाया. सो दैट्स व्हाई इट इज रिलेटेड टू द ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी, बिकॉज ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी का यूज करके भी हम क्या कर सकते हैं, डिवाइसेस को एक साथ कनेक्ट करके हम डेटा को एक्सचेंज कर सकते हैं. दैट्स व्हाई ये जो पर्सन थे उन्होंने ये टेक्नोलॉजी का नेम दिया, दैट इज ब्लूटूथ. सो दिस इज द हिस्ट्री, और मोर प्रिसाइज वी कैन से दिस इज हाउ द नेम ब्लूटूथ केम इनटू एग्जिस्टेंस फॉर दिस पर्टिकुलर टेक्नोलॉजी, के जिसका यूज करके आपके मोबाइल फोन्स भी कंप्यूटर के साथ कम्युनिकेट कर सकते हैं. सो हमने देखा कि ये ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी का नेम कैसे आया. ओके, अब हम देखते हैं कि ये ब्लूटूथ कैसे वर्क करता है, दैट इज हाउ ब्लूटूथ वर्क्स. As we have seen that Bluetooth technology is a short-range wireless communication technology. मैं ये short-range, short-distance हर बार इसीलिए कहती हूँ, because ये ऐसी technology है कि जो wireless communication तो provide करती है, but within the short range. जैसे router की तरह नहीं कि long distance भी वो support कर सके, right? That's why we know that Bluetooth technology is a short-range wireless communication technology. जिसने केबल्स को रिप्लेस किया, अगेन आई रिपीट, जिसने केबल्स को रिप्लेस किया फॉर कनेक्टिंग इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस. और वो क्या अलाउ करता है, इट अलाउज द पर्सन टू हैव कन्वर्सेशन वाया हेडसेट. आपको पता है कि ब्लूटूथ डिवाइस आता है कि जिसको आप मोबाइल फोन के साथ कनेक्ट कर सकते हो, और उसके बाद वो हेडसेट का यूज करके आप कन्वर्सेशन, दैट इज कम्युनिकेशन भी कर सकते हो. Along with that, हमें ये भी पता है कि वायरलेस माउस अवेलेबल है, कि जो हम कंप्यूटर के साथ अटैच कर सकते हैं, वो भी ये ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी का यूज करता है. अगर आपको फोन के डेटा या फिर फोन के अंदर जो इन्फॉर्मेशन है वो कंप्यूटर के साथ सिंक्रोनाइज करनी है, मतलब फोन के डेटा कंप्यूटर के अंदर या फिर कंप्यूटर के डेटा फोन के अंदर आपको कॉपी करने हैं, तो उस वक्त भी आप ये ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी का यूज कर सकते हो. Right, so this is the important thing, or more precise, we can say that these are the things which we can do with the help of Bluetooth technology. That's why we can say that Bluetooth is a short range wireless communication technology to replace the cables connecting electronic devices and allowing a person to have a phone conversation through Bluetooth headset, use wireless mouse, synchronize information from mobile phones to PC. राइट, सो ये ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी का यूज करके हम ये सारी चीजें कर सकते हैं. नाउ एज वी नो कि अगर हमें ब्लूटूथ के साथ कनेक्ट करना है, देन इट इज वेरी सिंपल. हमें क्या करना रहता है, जो दो डिवाइसेस को कनेक्ट होना है विद द हेल्प ऑफ ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी, दोनों डिवाइस के अंदर ब्लूटूथ एनेबल होना चाहिए. और एज वी हैव सीन के इट इज शॉर्ट डिस्टेंस टेक्नोलॉजी, शॉर्ट रेंज टेक्नोलॉजी, तो ऑब्वियसली वो दोनों डिवाइस एक दूसरे के पास होने चाहिए. जैसे ही हम दोनों डिवाइस के अंदर ब्लूटूथ एनेबल करेंगे और दोनों डिवाइस पास में रखेंगे, ऑटोमेटिकली वो दोनों डिवाइस एक दूसरे को रिकॉग्नाइज करेंगे. जैसे ही वो दोनों डिवाइस एक दूसरे को रिकॉग्नाइज करेंगे, पेयरिंग की रिक्वेस्ट भेजेंगे. मीन्स दे बोथ वॉन्ट टू कनेक्ट विथ ईच अदर, वो दोनों को पैर बनानी है,
राइट सो पेयरिंग की रिक्वेस्ट आएगी, जैसे ही हम पेयर को सिलेक्ट करेंगे दोनों डिवाइस कनेक्ट हो जाएंगे, राइट। दिस इज हाउ कि हम ये ब्लूटूथ का कैसे यूज कर सकते हैं, और आई थिंक आप लोगों ने भी बहुत बार इसका यूज किया होगा। सो द इम्पॉर्टेंट पार्ट इज कि दोनों डिवाइस के अंदर ब्लूटूथ एनेबल होना चाहिए, मीन्स ब्लूटूथ एनेबल टेक्नोलॉजी वाला डिवाइस होना चाहिए अगर उसे दूसरे ब्लूटूथ एनेबल टेक्नोलॉजी वाले डिवाइस के साथ कनेक्ट करना है तो। ओके, ब्लूटूथ क्या सेंड और रिसीव करता है? ब्लूटूथ सेंड एंड रिसीव्स रेडियो वेव्स, वो तो हमने पहले ही देखा कि ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी रेडियो वेव्स का यूज करती है, बट द थिंग इज दैट वो बैंड्स यूज करते हैं, वो भी मैंने आपको पहले बताया कि 2.45 गीगाहर्ट्ज के आसपास वाला बैंड वो यूज करता है, लेकिन वो पर्टिकुलर बैंड के अंदर 79 डिफरेंट फ्रिक्वेंसीज चैनल्स होती है। अगेन आई रिपीट, जो मैंने आपको यहाँ पे बैंड बताया था that is over here, that is 2.402 gigahertz to 2.480 gigahertz, ये दोनों के बीच में ये ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी वर्क करती है, ये मैंने आपको बताया था, राइट। सो ये जो बैंड मैंने आपको बताया था, राइट, वो बैंड के अंदर 79 डिफरेंट फ्रिक्वेंसी वाली चैनल्स होती है, और ये जो 79 डिफरेंट फ्रिक्वेंसी वाली चैनल होती है वो सब का यूज करके, वो सारी चैनल्स का यूज करके ब्लूटूथ डेटा सेंड और रिसीव कर सकता है इन टर्म्स ऑफ रेडियो वेव्स। नाउ ब्लूटूथ इज अ शॉर्ट रेंज ट्रांसमीटर्स, ऑब्वियसली ये एक प्लस पॉइंट है। अगेन आई रिपीट, ब्लूटूथ इज शॉर्ट रेंज ट्रांसमीटर एंड इट इज कंसिडर्ड एज एन एडवांटेज। क्यों एडवांटेज कंसिडर किया जाता है? बिकॉज अगर मुझे दो डिवाइस के बीच में कॉन्फिडेंशियल डेटा ट्रांसफर करने हैं तो मैं वो दोनों डिवाइस को मुझे पास में रखना पड़ेगा, विद इन अ शॉर्ट रेंज मुझे रखना पड़ेगा अगर ब्लूटूथ का यूज करके मुझे कोई भी डेटा ट्रांसमिट करना है। सो ऑब्वियसली वहां पे हम सिक्योरिटी मेंटेन कर सकते हैं। अनदर थिंग इज दैट इट डजंट कंज्यूम एनी पावर, मतलब बहुत ही मिनिमम पावर वो कंज्यूम करता है, बिकॉज ऑब्वियसली हमें पता है कि वो लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेवल नहीं कर सकता, एंड दैट्स व्हाई वी कैन से इट इज मोर सिक्योर देन वायरलेस नेटवर्क। अगेन आई रिपीट, वी कैन दैट्स व्हाई से दैट इट इज मोर सिक्योर देन वायरलेस नेटवर्क। सो दीस आर कंसिडर्ड एज द एडवांटेज ऑफ ब्लूटूथ। सो वी हैव डिस्कस दैट ब्लूटूथ इज अ शॉर्ट रेंज ट्रांसमीटर्स, देन इट यूज वर्चुअली एटलीस्ट नो पावर because it does not travel far, wo dur tak travel nahi kar sakta, that's why we can say that they are more secure than wireless networks, jo hum wifi ka use karke long distance network hum banate hai. Now bluetooth kya karega? Bluetooth will automatically detect and connect to one another, matlab agar main bluetooth enabled devices ek dusre ke paas le aungi, ek dusre ke paas rakh dungi, to wo automatically ek dusre ko detect karenge aur detect karne ke baad connect kar sakte hai, lekin connect karne ke liye wo pair ki request bhejenge, jaise hi hum pair karenge hum wo sare device ke beech mein communication kar sakte hai, राइट। बट ओवर हियर वी नीड टू रिमेंबर कि अगर हमें ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी का यूज करके डेटा ट्रांसफर करना है तो दोनों डिवाइस के अंदर हमें ब्लूटूथ एनेबल करना पड़ेगा, जो बाय डिफॉल्ट डिसेबल हो सकता है, राइट। अनदर इम्पोर्टेंट थिंग इज जितने भी डिवाइसेस एक दूसरे के साथ पेयर होते हैं वो एक दूसरे के अंदर इंटरफियर नहीं करते, मतलब एक दूसरे के अंदर जो भी हम कम्युनिकेशन करते हैं वो डिस्टर्ब नहीं होता है। क्यों ऐसा होता है? बिकॉज जितने भी डिवाइसेज एक दूसरे के साथ पेयर होते हैं वो 79 जो डिफरेंट अवेलेबल चैनल्स है उस अलग अलग चैनल्स का यूज करते हैं। अगेन आई रिपीट, इसी सारे जितने भी डिवाइस ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी का यूज करके पेयर, वो डिवाइसेज जो भी कम्युनिकेशन चल रहा है वो डिस्टर्ब नहीं करते, इंटरफियर नहीं करते। क्यों ऐसा होता है? बिकॉज जैसे मैंने आपको बताया कि जो बैंड ये ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी यूज करता है उसके अंदर 79 डिफरेंट चैनल्स होती है, और ये सारे डिवाइस अलग अलग चैनल का यूज करके डेटा ट्रांसफर करते हैं या फिर कम्युनिकेट करते हैं, दैट्स व्हाई ये सारे डिवाइसेस एक दूसरे के अंदर इंटरफियर नहीं करते। नाउ
What is the scenario? अगर दो डिवाइस को एक दूसरे के साथ बात करनी है, अगर दो डिवाइस को एक दूसरे के साथ कनेक्ट करना है, तो वो रैंडमली चैनल पिक करेंगे, रैंडमली चैनल लेंगे कि जिसका यूज करके वो कम्युनिकेट करेंगे। अगर जो चैनल उन्होंने सिलेक्ट की है वो ऑलरेडी किसी ने ले ली है, वो ऑलरेडी किसी और डिवाइस ने ले ली है, तो वो ऑटोमेटिकली दूसरी चैनल ले लेंगे। अगेन आई रिपीट, वो ऑटोमेटिकली दूसरी चैनल ले लेंगे। और ये जो टेक्निक है, दैट इज रैंडमली चैनल पिक होती है एंड अगर ऑलरेडी टेकन है तो वो बाय डिफॉल्ट स्विच हो जाती है, दैट इज नोन एज स्प्रेड स्पेक्ट्रम फ्रीक्वेंसी होपिंग। दैट इज नोन एज स्प्रेड स्पेक्ट्रम फ्रीक्वेंसी होपिंग। ये टेक्निक को हम ये नेम से कहेंगे। होपिंग का दूसरा मीनिंग ये भी होता है जंपिंग। आपको पता हो तो जो कांगारू जो जंप करता है ना, उसे हम कहते हैं होपिंग। सेम वे यहाँ पे होता है कि जो भी डिवाइसेस है वो एक चैनल को छोड़ के दूसरी चैनल को के ऊपर स्विच हो जाते हैं। दैट्स वाई यहाँ पे होपिंग वर्ड यूज हुआ है। अब अगर हमें जो भी इंटरफियरेंस का जो रिस्क है वो और भी मिनिमाइज करना है, राइट, इसीलिए जो भी पेयर किए गए डिवाइसेस है, राइट, जो भी इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस है कि जो ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी का यूज कर रहे हैं, वो कॉन्स्टेंटली फ्रिक्वेंसी को शिफ्ट करते हैं। दैट इज विद इन अ सेकेंड वो 1000 टाइम्स वो फ्रिक्वेंसी को शिफ्ट करते हैं, मतलब 1000 टाइम्स जंप करते हैं, राइट। सो दिस इज बिकॉज इसी ये पर्टिकुलर टेक्निक की वजह से हम कह सकते हैं कि ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी के अंदर मिनिमम रिस्क ऑफ इंटरफियरेंस होता है। अगेन आई रिपीट, इसीलिए हम कह सकते हैं कि ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी के अंदर मिनिमम रिस्क ऑफ इंटरफियरेंस होता है, बिकॉज जितने भी डिवाइस पेयर हुए हैं, जितने भी डिवाइस ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी का यूज करके कनेक्ट हुए हैं, राइट, वो सारे डिवाइसेस कॉन्स्टेंटली फ्रिक्वेंसी को शिफ्ट करते हैं, दैट इज कॉन्स्टेंटली जंप करते हैं। और ये जो शिफ्ट ऑफ फ्रिक्वेंसी है वो एक सेकेंड के अंदर थाउजेंड्स ऑफ टाइम्स होती है। दैट्स वाई जो भी डिवाइसेस पेयर हुए हैं उसके साथ कोई भी कर सकती मिलती है अगर हम ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी का यूज करें तो। नाउ जब भी हम ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी का यूज करके, राइट, टू और मोर डिवाइसेस को एक ग्रुप में लाते हैं, दैट इज टू और मोर डिवाइसेस को एक ग्रुप में लाके उनका एक नेटवर्क बनाते हैं ताकि हम इंफॉर्मेशन को शेयर कर सके, राइट, देन दैट नेटवर्क इज नोन एज पिकोनेट। अगेन आई रिपीट, जब भी हम टू और मोर ब्लूटूथ डिवाइसेस को ग्रुप में लाते हैं ताकि हम इंफॉर्मेशन को शेयर कर सके, राइट, और वो जो पर्टिकुलर नेटवर्क बनता है दैट इज नोन एज एडहॉक नेटवर्क, मतलब दैट इज अ टेम्पररी नेटवर्क। जैसे ही हम ब्लूटूथ को डिसेबल करेंगे वो नेटवर्क खत्म हो जाएगा, दैट इज वो नेटवर्क भी चला जाएगा। दैट्स वाई इट इज नोन एज एडहॉक नेटवर्क। इट कैन ऑल्सो बी नोन एज मिनी कंप्यूटर नेटवर्क बिकॉज बहुत ही छोटा नेटवर्क होता है, एंड इट इज कॉल्ड पिकोनेट। अगेन आई रिपीट, दैट नेटवर्क इज नोन एज पिकोनेट। और ये जो पिकोनेट फॉर्म होता है उसके अंदर दूसरे डिवाइसेस ज्वाइन हो सकते हैं और लीव भी कर सकते हैं, जब भी उनको करना है तब। सो अगेन आई रिपीट, जो भी नेटवर्क बनता है टू और मोर ब्लूटूथ डिवाइसेस का ग्रुप बना के ताकि वो इंफॉर्मेशन को शेयर कर सके, राइट, दैट नेटवर्क इज नोन एज पिकोनेट। जो एडहॉक काइंड ऑफ नेटवर्क होता है दैट इज टेम्पररी नेटवर्क होता है और उसे हम मिनी कंप्यूटर नेटवर्क भी कह सकते हैं। और वो पिकोनेट में से दूसरे डिवाइसेस ज्वाइन भी कर सकते हैं और उसमें से लीव भी कर सकते हैं। जब भी उनको ज्वाइन करना है वो ज्वाइन कर सकते हैं, जब भी उनको लीव करना है तब वो लीव कर सकते हैं, दैट इज एट एनी टाइम। नाउ जो भी नेटवर्क बनता है उसके अंदर, जैसे आप ये डायग्राम में देख सकते हो, राइट, एक मास्टर होता है, राइट, और बाकी सारे डिवाइसेस विल वर्क एज अ स्लेव। अगेन आई रिपीट, ये जो पिकोनेट जो बनता है दैट इज नेटवर्क फॉर ब्लूटूथ एनेबल्ड डिवाइसेस, राइट, उसमें एक मास्टर होता है, राइट, जो भी कन्वर्जेशन है, जो भी कम्युनिकेशन है उसे कंट्रोल करेगा, और जो बाकी सारे डिवाइसेस जो कनेक्ट होते हैं पिकोनेट के अंदर, दे आर नोन एज स्लेव।
जैसे आप ये डायग्राम में देख सकते हो, ये जो बीच वाला जो कंप्यूटर है, दैट इज लैपटॉप, दैट इज कंसिडर्ड एज अ मास्टर। और दूसरे ये जो सारे डिवाइसेस है, मोबाइल फोन है, राइट, डिफरेंट काइंड्स ऑफ मोबाइल फोन है, वेबकैम है, प्रिंटर है, राइट, ये सारे जो दूसरे डिवाइसेस ज्वाइंट हुए पिकोनेट के अंदर, दे आर नोन एज स्लेव। सो एज द नेम सेज, जो मास्टर डिवाइस होगा, इट विल बी एज अ ओवरऑल कंट्रोलर। अगेन आई रिपीट, मास्टर डिवाइस जो मास्टर होगा इट, और जो स्लेव्स होंगे एक्ट एज अ ओवरऑलर ऑफ द नेटवर्क। ओबे कंट्रोलर की दे विल द इंस्ट्रक्शन दैट इज गिवन बाय द मास्टर, राइट। सेपरेट पिकोनेट को भी हम ज्वाइंट कर सकते हैं ताकि वो इंफॉर्मेशन को शेयर कर सके। अगेन आई रिपीट, हम टू और मोर सेपरेट पिकोनेट्स को भी हम ज्वाइन कर सकते हैं ताकि वो इंफॉर्मेशन शेयर कर सके। और ये जो नेटवर्क बनता है कि जिसके अंदर हमने टू और मोर सेपरेट पिकोनेट्स को कनेक्ट किया है, दैट नेटवर्क इज नोन एज स्कैटर नेट। अगेन आई रिपीट, दैट नेटवर्क इज नोन एज स्कैटर नेट। मतलब क्या होगा कि फॉर एग्जाम्पल ये एक पिकोनेट है जिसके अंदर एक मास्टर है और दूसरे सारे स्लेव्स है, राइट। लाइकवाइज दूसरा पिकोनेट है जिसके अंदर मास्टर है, बाकी सारे स्लेव्स है, राइट। अब अगर हम ये दो पिकोनेट को अगर हम कनेक्ट करते हैं, देन इट विल बिकम स्कैटर नेट। अगेन आई रिपीट, जब हम ये टू और मोर सेपरेट पिकोनेट्स को कनेक्ट करेंगे, ज्वाइंट करेंगे ताकि वो इंफॉर्मेशन को शेयर कर सके, देन दैट नेटवर्क इज नोन एज स्कैटर नेट। सो स्टूडेंट्स, मैंने आपको बताया कि ब्लूटूथ कैसे वर्क करता है, राइट। एंड मोर प्रिसाइज, यू नीड टू रिमेम्बर कि ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी के अंदर, राइट, ज्यादा से ज्यादा 8 डिवाइस एक पिकोनेट के अंदर कनेक्ट कर सकते हैं। अगेन आई रिपीट, आपको याद रखना है कि ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी का यूज करके हम जो पिकोनेट का नेटवर्क बनाते हैं उसके अंदर ज्यादा से ज्यादा 8 डिवाइसेस कनेक्ट हो सकते हैं, और वो सारे डिवाइसेस शॉर्ट डिस्टेंस में होने चाहिए, दैट इज अराउंड 10 मीटर, और यू कैन ऑल्सो से इट एज अ 30 फिट। ऑलराइट, सो विद इन ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी हमने देखा कि ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी क्या है, उसका नेम कैसे आया, फिर हमने ये भी देखा कि ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी कैसे वर्क करता है, ब्लूटूथ से हम कैसे इंफॉर्मेशन शेयर कर सकते हैं, वो कौन सा बैंड में वर्क करता है, उसके अंदर कितने चैनल्स है, और इसके अंदर सिक्योरिटी क्यों है, राइट। फिर हमने देखा कि इसके अंदर रिस्क ऑफ इंटरफियरेंस क्यों कम है, व्हाट इज पिकोनेट, व्हाट इज स्कैटरनेट, और हमने ये भी देखा कि एक पिको विद इन वन पिकोनेट, राइट, उसके अंदर वन डिवाइस विल एक्ट एज अ मास्टर विच विल बी द ओवरऑल कंट्रोलर ऑफ द नेटवर्क, और बाकी सारे डिवाइसेस विल एक्ट एज अ स्लेव, दैट इज इट विल दे विल ओबे मास्टर्स इंस्ट्रक्शंस, राइट। ऑलराइट, नाउ लेट्स सी एडवांटेजेस ऑफ ब्लूटूथ। फर्स्ट थिंग जो हमने देखा कि जो भी रेडियो इंटरफियरेंस है वो इसके अंदर से निकल गया है, दैट इज द प्रॉब्लम ऑफ रेडियो इंटरफियरेंस, वो ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी फेस नहीं करती है बिकॉज वो स्पीड फ्रिक्वेंसी होपिंग टेक्निक का यूज करती है। अनदर थिंग, ये बहुत ही लोअर पावर कंजप्शन करता है, राइट, वो तो हमने पहले ही देखा, बिकॉज उसे ज्यादा दूर तक ट्रेवल करने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट इज, इट गारंटी द सिक्योरिटी, बिट लेवल सिक्योरिटी, मीन्स सिंगल बिट भी उसके अंदर चेंज नहीं हो सकती, राइट, दैट इज अ बिट लेवल सिक्योरिटी वो प्रोवाइड करता है। दूसरा, ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी हम डेटा ट्रांसफर करने के लिए एज वेल एज वर्बल कम्युनिकेशन के लिए भी यूज कर सकते हैं। अगर हम दो डिवाइस को पेयर करते हैं और वो दोनों के बीच में अगर हमें इमेजेस, टेक्स्ट फाइल या फिर ऑडियो वीडियो ट्रांसफर करना है, वो भी हम कर सकते हैं। और अगर हमारे पास ब्लूटूथ अनेबल हेडसेट है, राइट, तो वो भी हम मोबाइल के साथ पेयर करके, उसका यूज करके हम फोन के ऊपर बात कर सकते हैं, राइट। और दूसरे सारी जो टेक्नोलॉजी है जिसके अंदर मे बी रिस्ट्रिक्शंस है कि 1-to-1 कम्युनिकेशन ही हो सकता है, दो जो डिवाइसेस है जिनके बीच में कम्युनिकेशन करना है वो एक ही लाइन के अंदर होने चाहिए, वो कंस्ट्रेंट्स भी ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी के अंदर से निकल गया है, राइट। सो स्टूडेंट्स, दीज आर द एडवांटेजेस ऑफ ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी। ऑलराइट, सो स्टूडेंट्स, दिस वॉज ऑल अबाउट द टॉपिक दैट इज ब्लूटूथ।